हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम 3 फैक्ट जानेंगे। फैक्ट नंबर 1, जापान में पुराने सभी टेलीफोन बूथ को एक्वेरियम में बदल दिया गया है। उसमें अलग अलग रंग की मछलियाँ रखी जाती है और ज़्यादातर गोल्ड फिश रखी जाती है। फैक्ट नंबर 2, ये देखिए, यह है दुनिया का सबसे पहला अंडर वाटर टेनिस कोर्ट जिसे 2005 में बनाया गया है। ये दुनिया का सबसे ऊंचा टेनिस कोर्ट भी है जिसे बुर्ज अल अरब होटल पर 1000 फुट की ऊंचाई पर बनाया गया है। फैक्ट नंबर 3, दुबई यूएई इस देश के पास दुनिया की सबसे तेज पुलिस कार है जो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड सर्टिफाइड है।